दोस्तों, ये हमारे पास एक सेट आया था जिसमें आवाज़ का मसला आ रहा था। तो हमने सबसे पहले ट्रेस किया तो हमें आईसी लगा। हमने दूसरा बोर्ड ढूंढ के उसमें से आईसी निकाला, आईसी लगाया, फिर भी आवाज़ का मसला इसका हल नहीं हुआ। तो फिर गौर व फिक्र करने के बाद ना इसका ये एक कैपेसिटर था जो इस हिस्से के आईसी के बिल्कुल ही साथ होता है, तो वो ख़राब था, वो बदला है। तो फिर जाके इसकी आवाज़ क्लियर हुई। इसका पहले वाला ये आईसी है, ये भी सही है।